कभी सोचा है आसमान से पानी कैसे बरसता है? कुरान कहता है, और हमने आसमान से एक खास अंदाजे के मुताबिक पानी उतारा। सूरह अल-मुमिनून। आज साइंस कहती है जमीन पर हर साल तकरीबन 5 लाख मुरब्बा किलोमीटर पानी बरसता है। न एक कतरा ज्यादा, न एक कतरा कम। पानी का यह नापतूल कुदरत का अजीम निजाम है जो कुरान ने 1400 साल पहले बयान कर दिया। जब रब का एक कतरा भी हिसाब के बगैर नहीं गिरता तो तुम्हारी दुआएं क्यों जाये होंगी? हमारे चैनल सिराह को सब्सक्राइब करें, हम आपके लिए मजीद कुरान और साइंस के हकायक सामने ला सकें।